होली भी आ रही, क्या टेंशन? होली आ रही मतलब क्या चिकेगा तू? ठंडा लेना भाई तू क्या? हाँ सॉरी ना ठंडा ले मतलब क्या तू क्या दम दे रहे हैं मेरे को? ठीक है हाँ? भाई, सॉरी। क्या सॉरी क्या? हाँ क्या सॉरी? ठीक है ना भाई? क्या छूते समझते हैं? अरे भाई तो हाय दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक। हम आ गए फिर से एक नई वीडियो लेकर। और आज का जो प्रैंक, अनिकेत बताएगा आज का प्रैंक क्या है। आज का प्रैंक? हाँ आज का प्रैंक बताओ। हाँ, आज का प्रैंक बता ना। देखो क्या है यार, क्या है अनिकेत, तमीज है कि नहीं? समझ में, आज का प्रैंक है। एंड तक देखो, प्रैंक धमाल है भाई आज का प्रैंक। नहीं, इधर से कौन सा दूर हो रहा था ना? ये सुनो ना, होली आ रही ना अभी, तो कुछ है क्या प्लान होली में? सुनो ना मेरी बात, वो वैली का रोड बताओ ना, हो जाए तो वैली का रोड इधर से है क्या? हाँ, इधर से किधर है? मेरे को लेके चलोगे? चलो ना, चलो ना, चलो ना! होली है? होली कब है? मेरे को छोड़ो, छोड़ो मेरे को उधर, चलो छोड़ो, उधर नहीं जा रहा, छोड़ो। उधर नहीं। सॉरी हाँ, सॉरी बोलिए ना भाई अभी। लगा क्या? भाई क्या है? समझता क्या तेरे को? हाँ भाई क्या हुआ? चिका ना मैं। तेरे नाक का मेकुल लगा देख। चलो ना भाई, चलो ना। ठीक है मतलब क्या? ठीक है मतलब भाई अच्छा, छोड़ ना, अभी होली भी आ रही है, तू टेंशन क्यों ले रहा होली है? आएगी तो किस पे भी छिकेगा क्या तू? अभी छोड़ ना, अभी सर्दी हो गई भाई। मैं सर्दी हो गई तो उधर जाके छिका, इधर काकू आके छिकाएगी। किधर आ रहा है? किधर आ रहा है? इधर आ, इधर आ। सॉरी यार, अरे सॉरी यार। सर्दी आ रही है। क्या हुआ? क्या है? किधर गए? क्या है? क्या है? क्या है? ये क्या किया? क्या हुआ? ये क्या छीका तूने? हाँ अरे भाई सर्दी में छोड़ ना सर्दी है मतलब किसको भी करने का? भाई। भाई होली भी आ रही है, क्या टेंशन? होली आ रही मतलब क्या छिकेगा तू? ठंडा लेना भाई। हाँ सॉरी ना ठंडा ले मतलब क्या तू क्या दम दे रहे हैं मेरे को? ठीक है हाँ? सॉरी। क्या सॉरी क्या? हाँ क्या सॉरी? ठीक है ना भाई? क्या छूते समझते हैं? भाई हाँ? मारा क्या? मत क्या अरे भाई मत क्या क्या मत ना। ये क्या कर रही तू? ठीक है ना भाई, होली भी आ रही है, तू क्या? होली आ रही मतलब तू कुछ भी करेगा? ठीक है चल, जान दे, हाँ कुछ भी जान दे मतलब? जान देना भाई, हाँ जान तेरे को दे, बताएगा मैं कौन नहीं? जान दे, जान दे। हाँ ठीक है ना यार, हो गया क्या ना हो गया? होली। चल मुझे नहीं पता, चल अरे भाई, चल। अरे भाई, अरे भाई, prank प्रैंक चल है रहा यार। क्या प्रैंक चल रहा है? अरे भाई, जान अरे दे, भाई, चल रहा है। जान देना भाई। अरे हो गया। तू किसके साथ भी करेगा? अरे भाई चल, हो गया, जान दे, चल जान दे भाई, ये कट कर। क्या? जान दे, चल जान। अरे भाई कैमरा। तो दोस्तों आपको मजा तो बहुत आया होगा। तो इसी मस्ती के साथ हमको दोबारा मिलेंगे। आपको समय छोटा सा काम करना होगा, हमारे वीडियो को दबा के शेयर करो। और हाँ गाइस, आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज एक लाइक करके जाओ यार। कमेंट भी करें कमेंट। हाँ गाइस, आपको इसका सेकंड पार्ट चाहिए तो प्लीज नीचे पूरा कमेंट बदल लो, आपको जल्दी से जल्दी इसका सेकंड पार्ट मिल जाएगा। तब तक के लिए हमारे वीडियोस देखते रहिए। टिल देन वॉच आवर वीडियो।